सूखी खांसी को हमें कम करना है तो घरेलू उपाय क्या करने चाहिए। सबसे पहला है पीपल की गांठ। पीपल की गांठ में आपको 1 चम्मच शहद मिलाना है और उसका सेवन करना है। दूसरा है नमक का पानी। दोस्तों गुनगुना पानी लेना है आपको और उसमें नमक डालना है और उसके आपको गरारे करने हैं। तीसरा है अदरक। दोस्तों आपको अदरक को पीस कर उसका रस निकालना है और उसको पीना है। चौथा है निर्गिले का तेल। निर्गिले का तेल लेना है आपको और अपने चेस्ट पर लगाना है और अच्छी तरह मालिश करना है। पांचवा है पुदीना। दोस्तों पुदीने की आपको चाय पीनी है। छठा है शहद। आपको नींबू पानी में 2 चम्मच शहद मिलाकर पीना है। दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।